نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانيا تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد وقال تعالى بعد ذكر أنبيائه عليهم الصلاة والسلام إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين محترم حضرین خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن کریم کے دو مقامات سے میں نے دو تین آیتیں تلاوت کی پہلی آیتیں سورۃ الزمر کی ہیں بڑی مشہور حدیث بڑی مشہور آیتیں اللہ تبارک و تعالی نے اس میں ارشاد فرمایا اللہ نزل احسن الحدیث اللہ ہی ہے جس نے بہترین کلام کو سب سے اچھی بات کو نازل فرمایا مراد قرآن مجید ہے وہی قرآن کریم جس کے نزول کی برکت سے اور نزول کی مناسبت سے اس رمضان المبارک کی اہمیت فضیلت اور اس کا اعلیٰ مقام ہے جو بار بار ہم لوگ سنتے ہیں اور ہمارے لیے ایک عظیم الشان نعمت کے طور پر اللہ تبارک و تعالی ہر سال عطا فرماتا ہے جس کی عبادتیں روزے قیام اللیل تلاوتیں اور دیگر نیکیاں اگر بندہ مومن ایمان اخلاص کے ساتھ اختیار کر لے تو اس کی زندگی میں بہت ساری کمیوں کی تلافی ہو جائے گی یا یوں کہیے کہ بہت مختصر سی عمر میں بہت لمبی عمر کی نیکیوں کا اجر و ثواب پا لے گا یہ اللہ نے فرمایا کہ یہ جو قرآن ہم نے نازل کیا یہ احسن الحدیث ہے سب سے بہترین احسن حسن سے حسن سے ہاں بہترین احسن سب سے اچھا اب اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کلام سب سے اچھا ہے فصاحت میں بلاغت میں معنی اور مطالب میں واضح نصیحت میں ہر اعتبار سے یہ سب سے بہترین کلام ہے جتنی کتابیں اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی ہیں ان کتابوں میں بھی یہ سب سے بہترین کتاب ہے فصاحت و بلاغت والی خوبیاں اگر دوسروں سے مقابلہ کیا جائے یہاں تک کہ خود اللہ کی کتابوں میں سب سے بہتر کلام ہے ہاں متشابہن یہ متشابہ ہے یہاں متشابہ کا معنی یہ نہیں ہے جو محکم کے خلاف سورہ آل عمران میں کہا کہ ہن ام الکتاب و اخر و متشابہات وہ متشابہ کا وہاں مطلب یہ ہے کہ وہ جو بہت سارے لوگوں کی سمجھ میں نہ آئے معنی اور مفہوم میں اشتباہ پیدا ہوتا ہے یہاں متشابہ کا مطلب یہ ہے کہ ملتی جلتی ایک جیسی یکساں قسم کی کس بات میں یہ ملتی جلتی ہیں قرآن کی آیتیں احسن الحدیث کہا تو اپنے حسن میں خوبیوں میں الفاظ اور معانی کی فصاحت بلاغت ایک دوسرے سے باہمی اتفاق اور ایک دوسرے کے معنی کو ثابت کرنے والی جو خوبیاں ہیں پورے قرآن میں یکساں طور پر آپ کو نظر آئے گی سب ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہے متشابہم مثانیاں یہ مثانی ہیں یعنی یہ ایسی کتاب ہے جس میں مضامین قرآن کو جو باتیں اس میں بیان کی گئی ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقصود ہے بندوں کو جو باتیں یاد دہانی کرانا چاہتا ہے ہدایت دینا چاہتا ہے وہ بار بار دہرائی گئی ہیں الگ الگ انداز میں بیان کی گئی ہے اور جہاں جس بات کو ذکر کیا ہے کہیں اختصار کے ساتھ اجمال کے ساتھ کہیں تفصیل کے ساتھ ہر جگہ اللہ کا کلام اپنے معنی اور مفہوم کو پورے پورے طریقے سے ادا کرتا ہے یہ الگ بات ہے کہ جہاں زیادہ ہے وہاں فائدے زیادہ ہیں جہاں کم ہے وہاں کم اس کے مقابلے میں لیکن کوئی جگہ آپ کو ایسی محسوس نہیں ہوگی قرآن کی جہاں کوئی کمی جھول نقص عیب لگے
पूरा का पूरा कुरान हिदायत है, अहसनुल हदीस हुस्न इत्तेफाक लिए हुए हैं, और इसे बार बार दोहराया गया है। बार बार दोहराने का मतलब इसमें जो अहकामात बयान किए गए हैं, जो वाकयात हैं, अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद, उसके अस्माओ सिफात और उससे मुताल्लिका वो ज़रूरी अहकामात जो बंदे का जानना ज़रूरी है, उसे बार बार दोहराया गया है। अगर ये मज़ामीन कुरान में अल्लाह ताला सिर्फ एक ही बार बयान करता तो इसका मकसूद हासिल नहीं होता, वो गायत हासिल नहीं होती जो कुरान का मकसूद है। अल्लाह ताला अपने कलाम को भी खूब जानता है, अपने बंदों की नफ्सियात और फितरत को भी खूब जानता है। लिहाजा कुरान को मुअस्सिर बनाने के लिए, इस हिदायत को कामिल दर्जे तक पहुँचाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इसे मसानी बनाया। हस्बे ज़रूरत अपने मजामीन को, हिदायत की ज़रूरत की चीज़ों को अल्लाह ने बार बार दोहराया है। मसानी का मतलब यह है। अब यह किताब कैसी है? कुरान ने कहा तक्षईर रोमिन हो जुलूद लजीन यक्षौन रब हो। ये वो किताब है जिससे उन लोगों का जो अपने परवरदिगार से डरते हैं उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। तक्षईर शेरारुल जुलूद, चमड़ियों का एक शेरार, थरथराना कांपना, एक शेरार का माना हमारे यहाँ उर्दू में तर्जुमा करते हैं, जो मुहावरे के अतबार से बिल्कुल बेहतरीन और अच्छा तर्जुमा है कि ये वो किताब है जिसको पढ़कर जो अल्लाह का खौफ दिल में रखते हैं उनके दिल जो है उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। सुम्मा तलीन व जुलूद हम व कुलूब हम इला ज़िक्रिल्लाह, फिर उनकी चमड़ियाँ और उनके दिल, उनके जाहिर और बातिन, ये दोनों अल्लाह के जिक्र की तरफ नरम पड़ जाते हैं। दो बातें बयान की, कुरान की कुछ खूबियाँ बयान करने के बाद अल्लाह ने कहा ये कलाम जो है इसके अंदर ये खूबी है कि जो अल्लाह की खशियत रखता है उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, यानी उसके अंदर डर, हैबत, खौफ पैदा होता है अल्लाह का। और साथ ही साथ इस खौफ, ये खौफ ही नहीं रहता बल्कि जब इसमें अल्लाह तबारक व तआला के इनामात का, उसकी रहमत का, उसकी मगफिरत का, उसकी कुशादगी का बयान पढ़ते हैं, वो अपने बंदों पर कितना मेहरबान है, वो तौबा और मगफिरत को कितना पसंद करता है, ये चीज़ें पढ़ते हैं तो अल्लाह के जिक्र की तरफ उनके दिल नर पड़ जाते हैं। अब उनके अंदर उम्मीद और रगबत भी पैदा हो जाती है। ये दो बातें जो इस आयत के हवाले से मैंने बयान की कि जो खौफ और खशियत रखते हैं वो अल्लाह के कलाम से उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये बात आप दूसरे अंदाज में सुनते हैं कि कुरान को बारे में कहा शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, कुरान हुदल लिन्नास, ये रमज़ान का महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया। और ये क्या है? हुदल लिन्नास, लोगों के लिए हिदायत है, आवाम के लिए, सारी दुनिया के लिए हिदायत है। लेकिन सारी दुनिया के लोग कुरान से फ़ायदा उठाते नहीं हैं। दुनिया को छोड़िए, जो गैर मुस्लिम दुनिया है जो कुरान को मानती ही नहीं, वो दुनिया जो कुरान को मानती है, हम और आप मुसलमान, हम में से कितने हैं जिनको कुरान पढ़ने समझने की फुर्सत ही नहीं है, इसकी अहमियत का एहसास ही नहीं है। जिस रब्बुल आलमीन ने दुनिया की दूसरी नेमतें दी, ये ईमान, कुरान, रसूल की नेमतें देकर ये कहा कि ये सबसे बड़ी नेमत है, हम उसकी दी हुई दूसरी छोटी नेमतों में इतना परेशान हैं कि सबसे बड़ी नेमत के लिए रगबत और फुर्सत है ही नहीं कोई। रब्बुल आलमीन इसीलिए कहता है कुरान के आगाज़ में अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ी हुदल्लिल मुत्तकीन, ये किताब जिसमें कोई शक व शुबे की गुंजाइश और मौका ही नहीं है, हाँ ये मुत्तकियों के लिए हिदायत है। यहाँ कहा सूरह बकरा में लोगों के लिए हिदायत, और दूसरे पारे में, और यहाँ इब्तदाए सूरह बकरा में कहा कि ये मुत्तकियों के लिए हिदायत, दोनों में कोई टकराव नहीं है। हिदायत सबके लिए है, खाना सबकी भूख मिटाता है, लेकिन भूख मिटती उसकी है जो खाता है। कुरान सबके लिए हिदायत है, लेकिन फ़ायदा उसको देता है जो इस कुरान को पढ़ता है, समझता है, इसको अपनी ज़िंदगी में नाफिज करता है। ऐसे ही यहाँ इस आयत में कहा कि ये अहसनुल हदीस है, इसके मजामीन मिलते जुलते हैं बाहम, फसाहत, बलागत, हुस्न व खूबी इत्तेफाक में, और ये बार बार दोहराए गए हैं। लेकिन इसका असर किन लोगों पर होता है? जिनके अंदर खशियत और खौफ होता है, अल्लाह तबारक व तआला का डर होता है। ये खशियत, लफ्ज़ खशियत का मैंने इस्तेमाल किया, एक लफ्ज़ है अरबी ज़बान का जो उर्दू में इस्तेमाल होता है, ये दोनों खौफ, खौफ के माना डर होते हैं।
खशियत के माना भी हम डर ही करते हैं। अहले इल्म ने दोनों के दरमियान कई फ़र्क बयान किए। बुनियादी फ़र्क ये कि खौफ सादा डर को कहते हैं और खशियत कहते हैं उस डर को, अलखौफ यशूबहु तअज़ीम, कि वो डर खौफ जिसके अंदर तअज़ीम मिली हुई हो, डर के साथ साथ जिसमें तअज़ीम भी हो, या किसी ने कहा कि वो डर खशियत कहते हैं उस डर को जिसके अंदर इजलाल भी हो, या खौफ कहते हैं, खशियत कहते हैं कि दिल का मुस्तकबिल में किसी नापसंदीदा चीज़ के वाक़े होने का अंदेशा, दिल का खौफ महसूस होना, डर में या अलम में मुब्तला होना, मुस्तकबिल में किसी ख़राब चीज़ या बुरे अंजाम के वाक़े होने का डर। कभी कभी ये डर किस लिए होता है, ये अलम और तकलीफ़ इस तनाजुर में होती है कि बंदा ये जानता है कि मैंने बहुत गलत काम किया है, यानी अपने कसरत गुनाह की वजह से उसे ये डर होता है कि मुस्तकबिल में मेरा बुरा हो सकता है, इससे दिल में वो तड़पता है। या कभी कभी इसलिए होता है कि वो अल्लाह तबारक व तआला की अजमत व जलाल की मारिफत रखता है, अल्लाह तबारक व तआला बड़ा अजीम है, हाँ कहार है, ज़बरदस्त है, इंसाफ करने वाला है, और मेरे अंदर ऐसी कोताहियां हैं तो वो मुझे पकड़ सकता है। इस बुनियाद पर दिल के अंदर ताज़ीम के साथ जो खौफ और डर होता है उसको खशियत कहते हैं। कुरान मजीद में इन दोनों अल्फाज का बकसरत इस्तेमाल हुआ, और खौफ और डर के लिए सिर्फ यही दो अल्फाज नहीं हैं। आप अगर गौर करें कुरान मजीद में तो ऐसे कई अल्फाज हैं जिनका तर्जुमा हम डर खौफ करते हैं। अहले इल्म ने इन अल्फाज के अंदर थोड़े थोड़े फ़र्क बयान किए, लेकिन हासिल सबका एक ही है। अब इसमें आप देखें कि लफ्ज़ तकवा जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है, इत्तकुल्लाह, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो, हाँ तौहीद का हुक्म दिया तो कहा ताकि तुम तकी बन जाओ, या अय्युहन नास उबुदू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। पहला हुक्म कुरान में सूरह बकरा में, अल्लाह की इबादत करो जिसने तुमको और तुम्हारे तुमसे पहले के लोगों को पैदा किया, क्यों, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। लन यनाल अल्लाह लुहुमहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकुम, कुर्बानी की गायत बताई तुम्हारे दिल का तकवा। रोज़ा हम रख रहे हैं, इसकी फर्जियत का जिक्र करके कुतिब अलैकुमुस सियामु कमा कुतिब अलल लदीना मिन क़ब्लिकुम, रोज़ा तुम पर फ़र्ज़ किया गया ईमान वालों जैसे तुमसे पहलों पर किया गया था, क्यों, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम अल्लाह तबारक व तआला का तकवा इख्तियार करो, डर इख्तियार करो। इस तकवे का हुक्म कुरान में बार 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 किया गया, और तकवे के फवायद बताते हुए कुरान में ये बताया कि दुनिया और आखिरत की जो जो चीज़ें हम चाहते हैं, जो हमारी ज़रूरत है, फ़ायदे की बातें हैं, कामयाबियाँ हैं, वो सब तकवे की बुनियाद पे मिलेगी। और अल्लाह तबारक व तआला ने इस तकवे को इख्तियार करने के लिए, डराने के लिए, खौफ, डर, खशियत, वजल, हैबत, इन अल्फाज का इस्तेमाल किया मुख्तलिफ मकामात पर। कभी अपनी ज़ात से डरने का के लिए कहा, या अय्युहन नासु तक्कू रब्बकुम, ऐ ईमान वालों अपने परवरदिगार का तकवा इख्तियार करो, यहाँ हम करते हैं डरो। यहाँ तक के लफ्ज़ खुशूर जो है उसके माना थोड़े से अलग हैं, लेकिन डर के माना में भी है आजजी, इनकसारी, तवाज़ो के साथ साथ खुशू का माना डर भी होता है। क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीन हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, वो मोमिन कामयाब हुए जो अपनी नमाजों में खुशू इख्तियार करते हैं, आजजी, इनकसारी, डर अल्लाह का रखते हैं ताज़ीम के साथ। अगर ये खुशू नहीं है तो हमारी नमाजें बेकार हैं। अल्लाह तबारक व तआला कह रहा है, या अय्युहन नासु तक्कू रब्बकुम, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो, इन ज़लज़लतस साअते शैउन अज़ीम, यकीनन कयामत का जलजला बहुत बड़ी बात है। अब ये डर पैदा करने के लिए कुरान कयामत का एक नक्शा खींच रहा है सूरह हज के आगाज में, यौम तरौनहा, जिस दिन तुम इस मंजर को देखोगे, अजीम शान जलजला देखोगे, तदहलो कुल्लु मुर्ज़ियातिन अम्मा अर्ज़अत, तो देखोगे कि हर दूध पिलाने वाली अपने दूध पीते बच्चे, वो मर्द हो, इंसान हो, जानवर हो, अपने दूध पीछे बच्चे से गाफिल हो जाएगी। वह तजा हो कुल्लो जाते हमल हमला, और हर हमल वाली मादा अपने हमल को गिरा देगी, साकित कर देगी। कयामत का जलजला इतना भयानक होगा। दुनिया की मुसीबतें आती हैं तो माएँ अपने बच्चों को समेट कर कोशिश करती हैं कि उन्हें बचाया जाए, मुसीबत आफत आए तो मुझ पर आए, लेकिन कयामत का जलजला इतना हौलनाक, इतना शदीद, इतना बड़ा होगा कि माएँ भी अपने दूध पीते बच्चे से गाफिल हो जाएंगी, पेट का बच्चा गिरा देंगी।
और तुम लोगों को मदहोश देखोगे, ऐसा लगेगा कि मस्त हैं, नशे में हैं। वमा हुम बिसुकारा, हालांकि वो नशे में नहीं होंगे। वलाकिन अज़ाब अल्लाह शदीद, लेकिन अल्लाह का अज़ाब बड़ा सख्त और शदीद होगा। ये अज़ाब का हवाला दे के अभी सिर्फ मंजर बयान किया गया क़यामत का, और कहा गया अल्लाह से डरो, अल्लाह की अजमत को जानो पहचानो, उसकी पकड़ और उसके अजाब का सही अकीदा अगर हमारे दिलो दिमाग में हो तो उसका डर और खशियत होगी, तकवा होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कहीं कहा, हाँ, कुरान का चैलेंज पेश करने के बाद, फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फ़त्तकुन नार अल्लती वक़ूदुहा नासु वल हिजारा, डरो, तकवा इख्तियार करो, डरो, बचो उस आग से जिसका ईंधन लोग और पत्थर है। कौन सी आग? जहन्नम की। अल्लाह तबारक व तआला ने जिसे अपने नाफरमान बंदों, अपनी शरीयत की मुखालफत करने वालों के लिए तैयार करके खा रहे हो, अल्लाह की नेमतों से लुत्फानंदोज हो रहे हो, लेकिन अल्लाह ने कुरान नाजिल किया, इसके पढ़ने का मौका नहीं है, इसको समझने का टाइम नहीं है, कुरान और हदीस को मानने का की आमादगी नहीं है, इसलिए कि दिल में अल्लाह का डर, अल्लाह की नेमतों और एहसान का एहसास नहीं है। उसी एहसास को ताजा करता है ये रमजान, ये इबादतें। अल्लाह तबारक व तआला के लिए मैंने अभी एक जगह बयान किया इस्तकबाल रमजान में कि रमजान अल्लाह ने हमको दिया इसलिए कि हम अपने आप को अल्लाह के अजाब से बचा ले। जन्नत के दरवाजे खोल दिए गए, जहन्नम के बंद कर दिए गए, शैतान को कैदी बना दिया गया, रोजे फर्ज करके ये बताया कि एक रोजा आप रखते हैं तो 70 साल की मसाफत दूरी हो जाती है जहन्नम और आपके बीच में। क़यामुल लैल करते हैं, रमजान के दिन के रोजे रखते हैं तो अल्लाह ने वादा किया कि ईमान और एहतिसाब के साथ रोजा हो, ईमान और एहतिसाब के साथ तहज्जुद तरावी हो तो पिछले गुनाह माफ। सारी मुसीबतों की जड़ गुनाह ही तो है। आदमी जब किसी खतरे को महसूस करता है, ये डर खौफ क्या है, किसी खतरे को महसूस करता है तो उससे अपने आप को बचाने की कोशिश करता है। दिल में ये अंदेशा होता है कि मैं तबाह हो जाऊंगा। आज मौजूदा दुनिया के मंजर में हम इसका एक नमूना देख सकते हैं। कुछ लोग नहीं डरे अलग बात है, लेकिन जो एक उमूमी हालत है कोरोना वायरस का खौफ, जहां ख़ास तौर से जिन इलाकों, शहरों, बस्तियों में अमवात कसरत से हो रही हैं, बीमार ज़्यादा हो रहे हैं, उनको दवाएं मैसर नहीं हो रही हैं, ऑक्सीजन, वेंटिलेटर और इन चीज़ों की हाहाकार और किल्लत मची हुई है, उनके मनाजिर हमारे पास आज व्हाट्सएप पर क्लिप की शक्लों में, टीवी चैनल्स पर, अखबारात में तस्वीरें, खबरें आ रही हैं, जिसे देखकर महसूस होता है कि लोग कितने डरे, सहमे और दहशतज़दा हैं। ये दुनिया का हल्का सा एक मामला है, एक छोटी सी बीमारी है, छोटी सी, जानबूझकर कह रहा हूँ, डॉक्टर्स का कहना है बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, उसमें कहीं दवाओं की गलती, कहीं खौफ और दहशत और कहीं दूसरे अनासिर शामिल हैं जिसकी वजह से हलाकतें ज़्यादा हो रही हैं, या कहीं कुछ वैक्सीन वगैरह में कोई गड़बड़ हो, जैसा कि कहा जा रहा है कि इसके पीछे साजिश है आलमी तुजार, हाँ, जिनको दुनिया पर कंट्रोल करने का खप्त है, अपने आप को छा जाने का की ख्वाहिश है, वो ऐसे बहुत सारी चालें चलते हैं, वो जो भी चालें चले, जो भी, यहाँ एक बात नहीं भूलना चाहिए, मैं ऐसे मौक़ों पर बार बार एक कहता हूँ कि कुछ भी हालात हो रहे हों, कोई भी नशे वो फराज आ रहा हो, इसमें अल्लाह की मशीयत और मर्जी ज़रूर दाखिल है, इसके बगैर कुछ नहीं होता, एक पत्ता भी नहीं हिलता, किसी की साजिश हो या ना हो, मुसब्बिबुल असबाब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है, ये कभी मोमिन बंदे को नहीं भूलना चाहिए। तो मैं ये कह रहा था कि इस कोरोना का जहाँ खौफ है जिन समाज और माशरों में, हमें भी, हमारे शहर में भी देखा गया पहले, अभी भी कुछ कुछ है, तो जब ये डर खौफ पैदा हुआ तो क्या किया गया कि जिन असबाब से ये अंदेशा होता है कि ये बीमारी वो लाहिक हो जाएगी, उनसे आदमी बचने की कोशिश करता है। खाने में फला फला चीज़ का इस्तेमाल ना करें, इससे कोरोना हो जाएगा, इससे सर्दी, बुखार, नमोनिया और इन चीज़ों का खौफ है, और अगर ये अलामतें होंगी तो लोग डॉक्टर को लिख देंगे कालम में कि ये कोरोना है, COVID-19 है, और उसकी शक्लें बदल रही हैं, अभी नई नई बताई जा रही है, लोगों को और ज़्यादा खौफ दहशत में मुब्तला किया जा रहा है। अब लोगों से फासला रखा जाए, मेल मिलाप ना रखा जाए, कहीं मास्क का इस्तेमाल कहीं नहीं, हाँ, अगर जो लोग ये समझ रहे हैं, बता रहे हैं कि मास्क के इस्तेमाल से तहफ़ुज़ होगा तो ऐसा किया जा रहा है,
और खाने पीने में मखसूस चीज़ें, भाप का इस्तेमाल फला। अब थोड़ी देर के लिए सोचिए, मैं सिर्फ इससे ये बयान करना चाहता हूँ कि खौफ का एक नतीजा और अंजाम हम और आप अपनी आँखों से इस कोरोना वायरस के शक्ल में आज देख रहे हैं कि जब उसका डर दिल में पैदा हुआ तो लोग क्या क्या कर रहे हैं। एक तो उससे बचने के लिए खाने पीने के सामान, रहन सहन के तौर तरीके, मेल जोल के मामले में जिन जिन चीज़ों से अंदेशा है कि इससे बीमारी हो सकती है उनसे बचा जाए, जिन जिन चीज़ों के ताल्लुक से ये अंदेशा है, ये ख्याल है कि फला चीज़ खाने पीने से मैं उससे महफूज रहूँगा, मेरी कुव्वत दिफा इम्यूनिटी पावर जो है बढ़ जाएगी, उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। फला काढ़ा पिया जाए, फला फल का इस्तेमाल किया जाए, गर्म पानी और भाप का जो है इस्तेमाल रहे, जिससे हम महफूज रहेंगे। तो महफूज रहने के लिए ये खौफ का एक नतीजा है, उससे डर पैदा होने का नतीजा है। ये डर, ये खौफ हमारे ईमान की बुनियाद और हिस्सा होना चाहिए। और हमारी जितनी इबादात हैं, बंदे को आप कुरान हदीस पढ़िए, मैं एक दो इक्तिबास का मफहूम बयान करूंगा सलफ में से बड़े उलमा का। हाँ, आप हमारी जितनी भी इबादतें हैं, नमाज हो, रोज़ा हो और दूसरी इबादत, इनकी रूह और असलुल उसूल कहना चाहिए यही अल्लाह तबारक व तआला की ताज़ीम, उसका खौफ और उसके अजर व सवाब की उम्मीद है। अगर हमारी इबादत में, इबादत करते हुए दिलो दिमाग में ये चीज़ नहीं है तो हमारी इबादतें ऐसी है जैसे बे रूह का जिस्म, लाश है हमारी इबादत। इबादत की रूह यही है कि दिल में अल्लाह का खौफ भी हो और उससे उम्मीद भी हो। ये जो मैंने आयत करीमा पढ़ी सूरह ज़ुमर की कि ये अल्लाह का अहसनुल हदीस, मुतशाबे बार बार दोहराने, मज़ामीन को दोहराने वाला कलाम, ये क्यों नाजिल किया? इससे दिल में खशियत रखने वाले लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। हमारे रोंगटे खड़े होते हैं क्या? अगर हमारे रोंगटे खड़े नहीं होते, कुरान को सुनने के बाद हमको लज्जत नहीं मिलती, मज़ा नहीं आता, दिल डरते नहीं हैं, अल्लाह के अजाब, जहन्नत व जहन्नम का खौफ सुनने के बाद हम पर कोई असर नहीं पड़ता, तो ये समझ लीजिए कि हमारे दिल में खशियत नहीं है। और हम बहुत बड़े बदकिस्मत इंसान हैं जिनके ताल्लुक से अल्लाह तबारक व तआला ने फैसला किया है कि हमको हिदायत से महरूम रखा जाएगा। ये अल्लाह ने कराम नाजिल किया किसके लिए? हमारे और आपके लिए। रमजान दिया किसके लिए? हमारे और आपके लिए। क्यों दिया? लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम बच जाओ, ताकि तुम डरने लगो, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। ये हमारे लिए है। मा यफअलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम, अगर तुम अल्लाह पर शुक्रगुजार बन जाओ, ईमान वाले बन जाओ, तो अल्लाह तुमको अजाब देकर क्या करेगा? ये जहन्नम है, उसकी खबर दे रहा है कुरान, कयामत आएगी उसके बारे में बता रहा है, तुम्हें एक एक अमल का हिसाब देना है, इसका जिक्र कर रहा है। इन सब का हासिल यह है कि उसका डर पैदा हो, और उस डर का तकाजा यह है कि हम अल्लाह ताला की नापसंदीदा चीज़ों को तर्क कर दें। यहाँ मैं दो इक्तिबास आपके सामने पेश करना चाहता हूँ, एक अल्लामा इब्ने हजर लस्करानी और एक अल्लामा इब्ने रजब हम्बली। वो कहते हैं, अल्लामा इब्ने रजब हम्बली कहते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला ने सारी मखलूकात को, बंदों को पैदा किया, क्यों पैदा किया? लियारफू हो, वयाबुदू हो, वयखाफू हो, वयहाबू हो, हाँ, ताकि अल्लाह तबारक व ताला की मारिफत हासिल करें, वयाबुदू हो, उसकी इबादत करें, हाँ, और उससे खशियत और खौफ रखें, वयखशौ हो, वयखाफू हो, अल्लाह से डरे, उसकी खशियत इख्तियार करें। और इस बात पर अल्लाह तबारक व ताला ने, अल्लाह तबारक व ताला ने अपनी अजमत, अपनी किबरियाई की दलीलें कायम की कि अल्लाह की शान बड़ी अजीम, बड़ी ज़बरदस्त है। क्यों बयान किया? अल्लामा इब्ने रजब कहते हैं, ताकि लोग उससे हैबत इख्तियार करें और उसके ताल्लुक से खौफ इजलाल हो। एक आदमी किसी चीज़ से डरता है तबई तौर से, जैसे सांप बिच्छू से या किसी जानवर से डरता है, तो उसमें डर होता है, इजलाल नहीं होता, ताज़ीम नहीं होती, नफ़ा और नुकसान के पहुंचाने के ताल्लुक से हकीकी एतिकाद नहीं होता कि ये इसके अंदर ताकत कुव्वत है। लेकिन अल्लाह से डरता है तो ये खौफ इजलाल कहलाता है, यानी जलालत के साथ, ताज़ीम के साथ खौफ। अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी अजमत और किबरियाई के ऐसे निशानात बयान किए जिससे बंदों के दिल में ये पैदा हो। अब इनकी एक एक बातों की अगर दलील मैं बयान करूँ कुरान और हदीस में, और हमें पढ़ना और जानना चाहिए अल्लाह की अजमत, उसकी किबरियाई, उसकी ताज़ीम के क्या हुकूक़ हैं, अल्लाह नाराज़ हो जाए तो क्या मामला हो सकता है। हाँ, आगे हम उसको कुछ कुछ हिस्सा जानेंगे। यहाँ उनकी इबारत को आगे बढ़ाते हैं
कि अल्लाह तबारक व तआला ने साथ ही साथ एक तरफ अपनी अजमत व किबरियाई बताई कि अल्लाह की शान क्या है। मैं सिर्फ एक आयत की तरफ इशारा करूं जो बार बार आपके सामने दोहरा चुका हूं और आप सुनते पढ़ते हैं कि वल अर्ज जमीअन कब्ज़तुहु यौमल क़ियामा, क़यामत के दिन सारी ज़मीन अल्लाह की मुट्ठी में होगी। वस्समावातु मतवियातुन बियमीनी, और सारे आसमान अल्लाह के दाहिने हाथ में लिपटे होंगे। बुखारी मुस्लिम में है कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन हाँ ज़मीनों और आसमानों को अपने हाथ में लपेट कर, अपनी मुट्ठी में लेकर, हाथ में लपेट कर कहेगा, अनल मलिक, मैं हूँ बादशाह। ऐना मुलुकुल अर्ज़, ज़मीन के बादशाह कहाँ हैं? ऐनल जबा, मेरा ज़मीन में जुल्म और जोर जबर करने वाले कहाँ हैं? आज सिर्फ मेरा हुक्म चलेगा, मालिक यौमिद्दीन, क़यामत के दिन का मालिक। ये अल्लाह की असमत का मैंने सिर्फ एक निशान हल्का सा तज़किरा किया। हाँ, अल्लाह की अजमत का वो भी निशान याद कीजिए, अभी दर्स में कई मरतबा उसकी तफसील बयान हुई कि जब अल्लाह तबारक व ताला, बुखारी की हदीस और कुरान में सूरह सबा में उसका इशारा मौजूद है, हत्ता इज़ाफ़ु ज़ियान क़ुलूबिहिम, ये आयत है, पढ़िए उसकी तफसील और तर्जुमा जाके, कि जब अल्लाह तबारक व ताला किसी वही और फैसले का इरादा करता है, सिर्फ फरिश्तों के सामने इरादा करता है कि वही करेगा, अपना फैसला सुनाएगा, तो उसका नतीजा क्या होता है? अर्श हिलने लगता है हैबत से, और अर्श पूरे आसमान लरजने लगते हैं, फरिश्ते खौफजदा होते हैं, अपने परों को ज़मीन पर मारते हैं, ऊपर से लेके सातवें आसमान से लेके पहले आसमान तक एक जंजीर थी बनती है, और सारे के सारे फरिश्ते बशमूल जिब्रील अलैहिस्सलाम बेहोश हो जाते हैं। कब? सिर्फ अल्लाह ताला अपने फैसले को सुनाने का जिक्र करता है, इरादा करता है, तो फरिश्ते बेहोश हो गए, आसमान लरजने लगा, दहलने लगा, कांपने लगा, इर्तियाश आ जाता है। ये कुरान हदीस सही हदीस बयान कर रही है। ये अल्लाह की अजमत का अंदाज़ा लगाइए फरिश्तों का। फरिश्ते को, फरिश्तों में कोई बुराई खामी होती है? मासूम है ना, उनकी हैबत का आलम यह है। तो कोई कायनात में कोई हस्ती, कोई बुजुर्ग ऐसे हो सकते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला किसी बंदे को कोई चीज़ ना देना चाहता हो, जहन्नम में डालना चाहता हो, तो वो खड़ा होकर कहे नहीं नहीं, वो मेरा महबूब है, तू जहन्नम में मत डाल अल्लाह, ऐसा बोलेगा कोई? किसी की हिम्मत और जुरत होगी जो ऐसा कहता है, इस किस्म के उल्टे सीधे वाकयात बयान करता है? वो अल्लाह तबारक व ताला की कदर नहीं पहचानता। वमा कदरुल्लाह हक्क कदर, अल्लाह की तज़ीम और कदर जाने ही नहीं, अगर जानते तो दिल में दहशत होती, फरिश्तों की तरह, अंबिया की तरह। ये अंबिया कराम की भी एक सिफत बयान की जो मैंने दूसरी आयत पढ़ी थी सूरह अंबिया की, इंशाल्लाह उस पर बाद में। अल्लाह ने कहीं कुरान में बार बार अपनी अजमत और किबरियाई बयान की है ताकि लोग अल्लाह की हैबत और खौफ व खशियत इख्तियार करें, और साथ ही साथ अल्लाह तबारक व ताला ने अपने अजाब की शिद्दत बयान की है, और उस घर को जो उसकी सजा का घर है, जिसको अल्लाह तबारक व ताला ने उन बंदों के लिए तैयार कर रखा है जो उनकी नाफरमानी करते हैं। हाँ, वह वसफ शिद्दत लहुम अज़ाब, के जिस जो नाफरमानी करते हैं, ताकि लोग हाँ उससे नेक आमाल को इख्तियार करके उस अजाब से बचें। और अल्लाह तबारक व ताला ने अपनी कराम मजीद में इसीलिए जहन्नम के बयान को बार बार पेश किया, जहन्नम के बयान को, और उसमें जो अजाब व नकाल, अजाब और शिद्दत तैयार कर रखी हैं, फिर जहन्नम में जो चीज़ें मौजूद और मुहैया की हैं, जक्कूम है, जरी कांटेदार दरख्त है, हमीम खौलता हुआ पानी है, सलासिल जंजीरें हैं, और अगलाल, इन तमाम का बयान भी कुरान में बार बार किया। क्यों किया? अल्लाह तबारक व तआला क्यों बयान करता है कि जहन्नम ऐसी ऐसी है, उसकी आग इतनी भयानक है, जहन्नमी जो होंगे उनका बिछौना भी आग है, उनका ओढ़ना भी आग है, हाँ उनका टेंट आग का होगा, आग के गोले ऊपर से भी होंगे जुलल साहिबान, और नीचे से भी जुलल होंगे, उनके लिए आग का कपड़ा होगा, आग का गंधक का कपड़ा होगा, आग उनके चेहरों को झुलसा रही होगी, उनके मुंह की हड्डियां बाहर हो जाएगी, वहां फिहा कालिउन, इस आग से वो कभी गायब नहीं हो सकेंगे। ऐसा भी नहीं होगा कि जहन्नम में जलते जलते जलने की आदत पड़ जाए, कुव्वते बर्दाश्त बढ़ जाएगी, बल्कि कुल लमा नज़िजत जुलूदुहुम बदलनाहुम जुलूदन गैरहा, जब भी उनकी खालें चमड़ियां झुलस जाएगी, हम नई चमड़ियां पैदा कर दे लियाज़ुकुल अज़ाब, ताकि वो अजाब का मजा चखे। ये चमड़ियां नहीं होगी बहुत मोटी मोटी, अल्लाह हमें महफूज रखे, गुनहगार जितना गुनहगार होगा उस एतबार से उसकी चमड़ियाँ 70 गज मोटी, 80 गज मोटी, 90 गज मोटी, ये हदीसों में ये मज़मून मौजूद है। ये जहन्नम का
का अजाब, वहाँ के खाने पीने, हाँ यशवील क्या है, वहीं यस्तगूसु युगासु बिमा इन कलमोहल, अगर वो पानी मांगेंगे तो पानी कैसा दिया जाएगा, कलमोहल। हाँ, मोहल का दो तर्जुमा करते हैं, तेल का की तलछट जो इंतहाई खौलती हुई नीचे की तरफ होती है, एक ये कि पिघला हुआ तांबा, तो पानी जो दिया जाएगा वो पिघले हुए तांबे की तरह होगी। सूरह इब्राहिम की आयत पिछले जुमा में बयान हुई, दर्स में भी आई थी, सदीद वयुस्का मिम्मा इन सदीद, पीप का पानी पिलाया जाएगा इंतहाई खौलता, या तजर्रहु, बड़ी मुश्किल से घूंट बनाकर, घूंट घूंट बनाकर डालेगा, वला यकादु युसीगहु, लेकिन ये उसको सैराब नहीं कर सकेगी। हदीसों में है कि अगर मुंह में पानी वो डाल भी लेगा, सूरह हज में जो मजमून बयान किया, तो अंदर से पेट के अंदर के जो आलाइश और आजा हैं वो कट कट कर पाखाने के रास्ते से बाहर निकलेगी। सूरह हज में कहा, यो सब वो मिन फौके रऊसिहिमुल हमीम, उसके ऊपर खौलता हुआ पानी बहाया जाएगा सर के ऊपर से, युसारो भी माफी बुतूनहिम वल जुलूद, जिससे उसकी चमड़ियां और उसके पेट के अंदर की सारी चीजें गल जाएगी, कट कर बाहर निकल जाएगी। अब ऐसा होने के बाद मौत नहीं आएगी। सूरह इब्राहिम में कहा, वह अतिहिल मौत मिन कुल्ले मकान, हर तरफ से, ऊपर नीचे दाएं बाएं नहीं, जिस्म के हर तरफ से, अतराफ से, बाल बाल से, रवे रवे से, एक एक मसाम से मौत उसको आएगी। वह माँ हुआ बेमयत, लेकिन वह माँ मरेगा नहीं, कैसी भयानक। अल्लाह तबारक इब्न रजब उसी की तरफ इशारा कर रहे हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बार बार जहन्नम का जिक्र किया, क्यों किया, जहन्नम है, ये कोई कहानी नहीं है, हकीकत है, हमारे अकीदे का हिस्सा है, और अल्लाह तबारक व तआला इससे बार बार हमको डरा रहा है, हम आंखें बंद कर लें, ना सुने, भूल जाएं, ये हमारी कोताही गफलत है। अल्लाह तबारक व तआला इस जहन्नम का, इस जहन्नम में मौजूद जो बहुत सारी हौलनाकियां हैं, अजाब हैं, आग की शिद्दत है, जिसको अल्लाह के रसूल ने कहा दुनिया की आग की तरह नहीं, 70 गुना ज्यादा आग में से एक हिस्सा है जो दुनिया में है, इससे 69 गुना ज्यादा आग जहन्नम की शदीद है, डामर से ज्यादा काली है। वहां बंदा मौत को पुकारेगा, मौत नहीं आएगी। वहां के खाने, वहां की जंजीरें और दूसरे अजाब, इनका हम तसव्वुर नहीं कर सकते। बार बार ऐसा नहीं होगा कि जहन्नम की आग ठंडी पड़ जाए तो कमजोर हो जाएगी। कुल लमा खबत जिदनाहुम सईरा, जब भी आग कुछ हल्की होगी हम उसकी उसको और भड़का देंगे, उसकी लपट को और ज्यादा कर देंगे। इधर लपट ज्यादा होगी, उधर जहन्नम में जहन्नमियों की चमड़ियां रोज रोज हर मर्तबा झुलस जाने के बाद नहीं पहनाई जाएगी, ताकि फला युखफ्फ अनहुमुल अज़ाब, कि अजाब में उनके तख़फीफ़ नहीं होगी बल्कि इजाफा होता रहेगा। मैंने पिछले हफ्ते बयान किया सूरह नबा की आयत, फजूकू फलन नज़ीदकुम इल्ला अज़ाबा, चखो तुम्हारे अजाब के अलावा और किसी चीज़ का हम इजाफा नहीं करेंगे, अल्लाह ने कहा। तो बाद सलफ़ ने यह बयान किया कि कुरान में जहन्नम की शिद्दत और डरावनी बात बयान करने में इससे ज़्यादा सख्त आयत मुझे नहीं लगती, कि अल्लाह ताला इसमें यह कह रहा है कि शदीद अजाब के साथ साथ रोज़ बरोज़ घटेगा नहीं, अजाब बढ़ता जाएगा। अल्लामा इब्ने रजब कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी और भी बहुत सारी अजीम बातें, हौलनाकियां बयान की हैं, और अपने बंदों को इस बात की दावत दी है इन चीज़ों को बयान करके कि इस चीज़ से खशियत और डर इख्तियार करें अपने दिल के अंदर, और उन चीज़ की तरफ अब लपकें, उसकी तामील करें जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया है, जिनको अल्लाह महबूब और पसंद करता है वो काम करें जो अल्लाह के पसंदीदा हैं, उन कामों से बचें जिनको अल्लाह ताला नापसंद करता है, जिनको शरीयत में बताया है कि ये नाजायज है, हराम है, अल्लाह तो नापसंद है, अल्लाह उनसे मना करता है। आगे वो कहते हैं कि मिम्मन ताओ, अब जो शख्स अल्लाह ताला की इस किताबे करीम को जो रमज़ान में नाजिल हुई, अहसनुल हदीस मुतशाबहन मसानिया तक्शईरु मिन्हु जुलूदुल लज़ीना यख्शौन रब्बहुम, ये जो हमने पढ़ा अल्लाह की किताब की ये अजीम शान जो हैसियत बार बार दोहराई जा रही है, अब जो इस किताब पर गौर करेगा और अपने अक्ल व फिक्र को इसमें घुमाएगा तो पाएगा इसके अंदर बड़ी अजीब व गरीब बातें पाएगा। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत सहीहा को भी, जो इस कुरान की तफसीर करने वाली और किताब के मानी को बयान करने वाली हैं, इसी तरीके से सलाफ़ सालेहीन के सलाफ़ सालेहीन में जो अहले इल्म और अहले ईमान हैं, सहाबा और उनकी मुताबियत करने वाले, एहसान के साथ उनकी मुताबियत करने वाले, जो इन चीज़ों पर गौर करेगा तो वो कौम के हालात, सहाबा ताबेईन और नेक लोगों के हालात से बखूबी वाकिफ होगा,
और उनको मालूम होगा कि वो लोग किस दर्जा खौफ खशियत और आजजी और इंकिसारी के मकाम पर थे, और यही वो चीज़ है, यही वो सिफत थी जिसने उनको तरक्की देकर आला तरीन मकाम तक पहुंचा दिया, जो अल्लाह तबारक व तआला की नज़दीकियों के मामलात थे। हाँ, इसी बुनियाद पर उनके अंदर ये सिफत पैदा हुई, इसी खौफ और खशियत की बुनियाद पर कि वो इताअत के कामों में खूब मेहनत करते थे और छोटे से छोटी नापसंदीदा और अल्लाह को नाराज़ करने वाले अमाल से अपने आप को बचाते थे। ये खौफ और खशियत, हराम बात तो दूर की बात है, बंदे के दिल में जिस दर्जा अल्लाह का खौफ होगा उस एतबार से वह अपने आप को गुनाहों से, नापसंदीदा कामों से, बल्कि यहाँ इन्होंने बयान किया, आगे भी कह रहे हैं कि उन कामों से भी बंदा अपने आप को बचाता है जो मुबाह तो हैं लेकिन फ़ायदेमंद नहीं है। फजूलुल मुबाहात कहा इसको अल्लामा इब्ने हजर ने अगले इक्तिबास में, कि कुछ काम ऐसे हैं ना जिसका गुनाह सवाब नहीं है, गुनाह भी नहीं है, तो आदमी सोचता है इसमें क्या हर्ज है, ये काम करें, खेल कूद फला फला। तो जब तकवा अल्लाह का डर खौफ ज़्यादा होता है, बढ़ता है यानी जायज़ दायरे में, तो उसी एतबार से बंदे के अंदर ये सिफत पैदा होती है कि फ़राइज़ के साथ साथ नवाफिल, अदल व इंसाफ के साथ साथ एहसान करे बंदों के साथ, लोगों को सिर्फ हक ना दें बल्कि हक से बढ़कर दे दें ताकि अल्लाह का ज़्यादा से ज़्यादा अजर सवाब मिले, और सिर्फ हराम से ना बचाएं बल्कि मकरूह चीज़ों से भी अपने आप को बचा लें जो हराम से कम दर्जे की, अल्लाह को नापसंदीदा करने पर गुनाह नहीं है लेकिन फिर भी बचें कि ये मकरूह है। एक तरफ ये अल्लामा इब्न हजर ने दूसरी जगह पर एक बड़ी अच्छी बात कही कि एक खौफ के मामले में एक मसला अच्छी तरह जान लें कि हमारे दिल में खौफ का होना ज़रूरी है, ये ईमान का हिस्सा है, तौहीद का हिस्सा है, लेकिन कितना खौफ। तो अल्लामा इब्न रजब ने बड़ी बड़ी अच्छी बात बयान की कि जितना खौफ का होना कम से कम ज़रूरी है एक मोमिन या एक इंसान के अंदर उसकी शख्सियत की तामीर के लिए, अच्छा आदमी बनने के लिए जितना खौफ होना ज़रूरी है वो इतना है कि ये खौफ हमको और आपको फ़राइज़ को अदा करने और हराम को बचने पर उभारे, इतना खौफ हर आदमी के अंदर होना ज़रूरी है। यहाँ शायद मौका ना मिल पाए, मैं एक जुमले में जिक्र करूँ, दर्स में थोड़ी सी तफसीली बात हुई कि बकवास करते हैं वो गुमराह सूफिया जो कहते हैं कि अल्लाह की इबादत जहन्नम के खौफ से और जन्नत के शौक से नहीं करनी चाहिए, इस किस्म के उल्टे सीधे कुछ वाक़यात बयान करते हैं वो। ये अल्लाह की किताब, रसूलों के तरीक़े, अल्लाह की दीन की तालीमात के बिल्कुल ख़िलाफ़ बात है, गैर फितरी बात है। अगर ऐसा होता तो अल्लाह ताला कुरान मजीद में बार बार जहन्नम और उसकी हौलनाकियाँ और अजाब का जिक्र नहीं करता, क्यों किया है? डराने के लिए, और ये अल्लाह के इख्तियार में है। अल्लाह का डर होगा, जहन्नम का डर होगा तो हकीकत में अल्लाह का डर होगा, इसलिए कि जहन्नम अल्लाह की और अल्लाह ही डालने वाला है उसमें लोगों को, तो बंदा उससे बचने के लिए अल्लाह से डरेगा, ये गुमराही की बात है। तो बहरहाल अभी वो कभी और तफसील में बात करेंगे, फिलहाल इतना कि एक इतना खौफ हर शख्स के लिए लाजमी है, आपको मुझको दुनिया के किसी भी इंसान को दुनिया और आखिरत में कामयाब होने के लिए इतना खौफ होना ज़रूरी है, जो खौफ हमको फ़र्ज कामों को अदा करने, फ़राइज़ को निभाने और हराम से बचने पर उभारे, यही खौफ असली है। आप बोलते हैं मैं अल्लाह से डरता हूँ, लेकिन डर वाला कोई असर आप पर नहीं है तो आप झूठ बोलते हैं, दिल में है ही नहीं, मुंह पर है सिर्फ। और ऐसे आज बहुत सारे हैं, मैं अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरता, लेकिन सेठ साहब से, बड़े लोगों से हर जगह कदम कदम पर डरता है, और अल्लाह का दीन आता है तो बाद में माफ़ी मांग लूँगा, हराम भी खा लो, सूद भी ले लो, झूठी कसम भी खा लो, झूठ बोल दो, कौन देख रहा है? ये जो हम रोज़ा रखते हैं ना, इसका मकसद भी यही डर और मुराकबा पैदा करना है। इसीलिए अल्लाह के रसूल ने कहा जो झूठ बोलना और झूठ पर अमल करना नहीं छोड़ता, वल्लम यदा कौल दूर वल अमल अभी, एक हदीस है लंबी तशरी कि झूठ और झूठ पर अमल, दुनिया में जितनी भी बुराइयाँ हैं ना ये दो जुमले में आ जाएगी कि आप जो भी गुनाह करते हैं वो झूठ की कोई ना कोई शक्ल है या झूठ पर अमल की शक्ल है, जो ये ना छोड़े फलाई सलील्ला हाजा फी आम हुआ शराब हो, बुखारी की हदीस है। तो अल्लाह को कोई ज़रूरत नहीं है कि तुम अपना खाना पीना छोड़ो, जो आदमी ऐसा ना करे अल्लाह को ज़रूरत नहीं है कि वो अपना खाना पीना छोड़े। मकसद ये नहीं है कि आप रोज़ा छोड़ने लगे, ये इजाज़त मिल रही है, नहीं, मकसद ये है कि जब रोज़ा रखें तो रोज़े के तकाजे जिसको हम इत्तेकाए सियाम कहते हैं वो अपने अंदर पैदा करें, और वो यही डर है, अल्लाह तबारक व तआला की निगरानी का मजबूत एहसास,
ये जितना ज्यादा मजबूत होगा बंदा अपनी बंदगी में उतना ऊंचा होगा, उतना आला दर्जे का नेक इंसान बनेगा। तो कम से कम इतना डर अल्लाह का दिल में होना चाहिए जिससे बंदा फराइज की अदायगी करे और हराम से बच जाए। अब अगर इस मकदार से दिल में खौफ और खशियत ज्यादा होती है और इतनी मकदार में हो जाती है कि ये खौफ और खशियत बंदे को अल्लाह तबारक व ताला की खूब खूब इताअत में नफल इबादात और मुस्तहबात को अंजाम देने में भी कमर कसने पर उभार देवे, यहाँ जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया तश्मीर उसका तर्जमा होगा कमर कसना, इतना खौफ हमारे दिल में आ जाए कि फराइज ही नहीं नफल और सुन्नत और मुस्तहब चीज़ों को भी इख्तियार करने पर हमारा दिल आमादा करे हमको, और हराम से ही बचने पर नहीं मकरूहात और फजूलुल मुबाहात यानी ऐसे मुबाह काम जिसका कोई फायदा नहीं है, अगरचे गुनाह भी नहीं है लेकिन फायदा भी नहीं है, उसको भी बंदा छोड़ दे इतना दिल में खौफ पैदा हो जाए अल्लाह का। तो कह रहे हैं अल्लामा कह रहे हैं और साथ ही साथ के फजूलुल मुबाहात में तबस्सुत इख्तियार करने से भी रोक दे, काना जालिका फजलम महमूदन, तो ऐसा खौफ महमूद होगा, ये फजीलत वाला काबिल तारीफ अमल होगा, खौफ होगा। लेकिन अगर इससे भी ज़्यादा खौफ हो जाए, खौफ की एक नाजायज़ और नापसंदीदा शक्ल भी है अल्लाह से, वो जो आगे आखिर में ये बयान कर रहे हैं कि अगर इससे भी ज़्यादा खौफ हो जाए जिसकी वजह से आदमी के अंदर बीमारी आ जाए, मौत वाक़े हो जाए, या ऐसा लाजमी गम और फिक्र में इंसान मुब्तला हो जाए कि वो मेहनत और कोशिश करने से, नेकियां करने से अपने आप को रोक ले, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से नाउम्मीद हो जाए, हाँ, और उन फजीलत के कामों को तर्क कर देवे जो अल्लाह ताला की पसंदीदा काम है, तो ऐसा खौफ महमूद नहीं होगा बल्कि मज़मूम और बुरा होगा। यानी आप अल्लाह से इतना डर जाए कि मैंने, मैं तो इतना गुनहगार हूँ, अब क्या नेकिया करूँ, जहन्नम में जाना है, और गुनाह करते हैं, हमारे मालिका में बोलते हैं जहाँ छप्पन वहाँ गप्पन, जब इतनी गलतियाँ हो गई हैं तो और गुनाह कर ले, ये तसव्वुर पैदा हो जाए अगर खौफ से, तो ऐसा खौफ नापसंदीदा है, ये अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से नाउमीदी पैदा करता है, मायूसी पैदा करता है, और ऐसा खौफ जो इंसान को मायूस बना दे वो नाजायज़ है। या इबादिय लजीना अशरफू अला अनफुसहिम, अल्लाह ने कहा ऐ मेरे वे बंदो जिन्होंने अपने आप पर इसराफ किया है, ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस हो जाओ, मायूस ना हो जाओ, इन क्या है, इन अल्लाह यग़फिरु ज़ुनूब जमीअ, अल्लाह तमाम गुनाहों को माफ़ कर देगा। अल्लाह ने उस बंदे को भी माफ़ किया जिसने 99 के बाद गलत फतवा देने वाले को मारकर 100 कत्ल कर दिया था, उसकी भी बख्शिश कर दी। और खशियत की ये जो मैंने बहस शुरू की उसके मेरे हाथ में कई आयतें और हदीसें अल्लाह के डर और खशियत की फजीलत में हैं, वो कई हदीसें हैं जिसमें ये है हसन दर्जे की, कुछ सही दर्जे की, कि वो आँख जहन्नम में नहीं जाएगी जो अल्लाह की खशियत से बह पड़े, अल्लाह के डर से जिससे आंसू बह जाए। 7 लोग कयामत के दिन अल्लाह के साए में होंगे, बहुत मरतबा आपने ये हदीस सुनी है बुखारी मुस्लिम की, जब अल्लाह के अर्श के साए के अलावा कोई साया नहीं होगा तो उस वक्त 7 किस्म के लोग होंगे जो उस साए में होंगे, अर्श में, अर्श के साए में। उन 7 लोगों में एक बंदा वो है कि रजुलुन दातु इमरातुन ज़ातु मनसबिन व जमाल, कि वो आदमी जिसे कोई मनसब वाली और खूबसूरती वाली औरत दावत दे गुनाह की दावत दे, फयकूल, और वो ये कहे इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूँ, अल्लाह का खौफ जिक्र करके वो इस लज्जत और शहवत की चीज़ की तरफ जाने से अपने आप को रोक लेवे। अल्लाह के खौफ की फजीलत देखिए कि ऐसा अल्लाह के डर की वजह से गुनाह से बच जाने वाला इंसान, मौका मिल रहा है लेकिन बच गया डर की वजह से, यही तो रोज़े का मकसूद है ना, लअल्लकुम तत्तकून, तो अल्लाह ताला अपने अर्श के साए में जगह देगा ऐसे शख्स को। और इसी हदीस का आखिरी 7वां आदमी जिक्र किया गया कि वो आदमी रजुलुन ज़कर अल्लाह खालियन फ़फ़ादत ऐनाहु, वो आदमी जिसने तनहाई में अल्लाह का जिक्र किया, अल्लाह को याद किया और उसकी आंखें बह पड़ी, आंसू बह गए अल्लाह के जिक्र और उसके डर खौफ की वजह से, डर खौफ उसकी अजमत व इजलाल की वजह से उसकी आंखों से आंसू बह पड़ा, अल्लाह के अर्श के साए में होगा। ऐसी कितनी आयतें और हदीसें हैं
लेकिन उसका मौका नहीं है। अल्लामा इब्ने हजर ना का एक इक्तिबास आगे मैं बयान कर रहा हूँ, वो कहते हैं कि इन्नल खौफा मिनल मकामातिल अलिया, अल्लाह का डर और खौफ ये बहुत ऊंचे मकामात का हिस्सा है और ये ईमान के लवाजिम में से है। अल्लाह तबारक व तआला ने, मैंने अल्लामा इब्ने हजर का जो इक्तिबास नकल किया वो खौफ की मुख्तलिफ शक्लें और सिफात को की बयान किए जो आयत और हदीसों की रोशनी में, उसको जिक्र करना चाहता हूँ। इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा है व खाफूनी इन कुंतुम मुमिनीन, मुझसे डरो अगर तुम ईमान वाले हो, अगर तुम ईमान, इन कुंतुम मुमिनीन, तुम ईमान वाले हो तो मुझसे डरो। इसका मतलब जो नहीं डरता वो ईमान वाला नहीं है, जिसके दिल में अल्लाह का डर नहीं है वो ईमान वाला नहीं है। और अल्लाह का डर जैसा होना चाहिए वैसा किसी और से आदमी डरता है कि वो नाराज़ हो जाए तो हमारी रोज़ी रोटी बंद हो जाएगी, हमारी ज़िंदगी का नातेखा बंद हो जाएगा, हक बात कहेंगे तो हम जी नहीं पाएंगे इसलिए नहीं बोलते, झूठ बोल रहे हैं, कुफ्र कर रहे हैं, शिर्क कर रहे हैं, ना हक में साथ दे रहे हैं गलत लोगों का, लोगों का डर है अल्लाह का नहीं, तो ये शिर्क होगा। अल्लाह का जैसा डर होना चाहिए किसी और से हुआ तो ये शिर्क होगा। तो अल्लामा इब्न हजर कहते हैं कि अल्लाह ने ये हुक्म दिया कि मुझसे डरो अगर तुम मोमिन हो। हाँ, इस आयत से पहले का टुकड़ा है कि शयातीन अपने दोस्तों को डराते हैं, इन शयातीन क्या है, अपने औलिया को डराते हैं, उनसे मत डरो, मुझसे डरो अगर तुम मोमिन हो। दूसरी आयत का नकल किया, फला तक्षवुन नास वख्शौनी, सूरह माईदा में अल्लाह ने फरमाया लोगों से मत डरो मुझसे डरो, लोगों से मत डरो। आज एक एक आयत पर अपने आप को रखे, दूसरों को नहीं, मौलाना इसको बोल रहे हैं उसको नहीं, अपने आप को बोल रहा हूँ, मैं तस्कीर कर रहा हूँ इन नसीहतों और बातों में, मैं अपने आप को शामिल कर रहा हूँ और आप भी अपने आप को पर गौर करें, हम लोगों से ज़्यादा डरते हैं या अल्लाह से डरते हैं? लोगों के डर की वजह से हमारे कारोबार होते हैं, लोग ये कहेंगे इसलिए ऐसा ना करो, लोग ऐसा बोलेंगे इसलिए ऐसा ना करो। हमारे घरों में हमारे अंदर कितनी बातें ऐसी होती हैं, लेकिन हम ये सोचते हैं कि अल्लाह नाराज़ होगा इसलिए ऐसा मत करो। जिस दिन ये बात आ गई ना हमारे अंदर एक एक काम के मामले में, कि अकेले हों, मजलिस में हों, दोस्तों के साथ हों, घर में हों, बीवी के साथ तनहाई में, वो काम नहीं करेंगे जो अल्लाह नाराज़ कर, अल्लाह को नाराज़ करता है। जिस दिन ये बात आ गई, हमारी शख्सियत, अच्छी शख्सियत, ईमान वाली शख्सियत, आला दर्जे की शख्सियत बन जाएगी, हमारे दिल में तकवा माना जाएगा, अल्लाह का मतलूबा जो है जौहर हमारे अंदर आ जाएगा। इसी तरह अल्लाह ताला का फरमान है इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह से उसके आलिम बंदे ही डरते हैं। कुछ लोगों ने कहा कि खौफ आम लोगों में होती है, हाँ, जिसके अंदर जितना डर होता है, इल्म होता है, इल्म के एतबार से जो डर आता है वो खशियत कहलाती है। इसीलिए अल्लाह ने उलमा के लिए कहा। और एक बात अहम के बाज जमादात के लिए भी कहा, लेकिन वो इंसान जो काफिर है, जो मुशरिक है, या अपने आप को मुसलमान कहता है लेकिन दिल में अल्लाह का डर नहीं है, वो उन जमादात और पत्थरों से भी गया गुजरा है जिनके बारे में अल्लाह ने कहा व इन मिन अल हिजारत लमा यतफज्जरु मिनुल अनार अनहार व मिन व इन मिनहा लमा यहबतु मिन खशियतिल्लाह, बाज पत्थर ऐसे हैं जो अल्लाह के डर और खशियत से गिर पड़ते हैं, पत्थरों में भी अल्लाह की खशियत और डर है। तो वो इंसान कितना बदनसीब है जो इस जौहर से महरूम है। तो अल्लाह ताला कह रहा है अल्लाह से उसके आलिम बंदे ही डरते हैं। मेरे पास ऐसी कई हजरत इब्न अब्बास की और बाद सहाबा की तफसीर है, हाँ, इसमें कहते हैं अल्लाह से आलिम बंदे, हजरत इब्न अब्बास कहते हैं, हजरत इब्न मसूद कहते हैं कि अल्लाह से जो जितना डरता है उतना बड़ा आलिम है। अगर एक शख्स कितनी भी, हजरत इब्न मसूद कहते हैं कि बहुत सी हदीसें बयान कर रहा है, अल्लामा है, बहुत लंबी लंबी तकरीरें कर रहा है, मोटी मोटी किताबें लिख दिया है और बहुत अपने आप को अल्लामा कहलाता है, लेकिन अगर उसके दिल में अल्लाह का खौफ नहीं है तो वो आलिम नहीं है। इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, उनका कौल इब्ने अबी दुनिया ने नकल किया और दुर्र मंसूर में इमाम सुयूती ने, के इल्म जो है कसरत रिवायत और कसरत हदीस से नहीं होता बल्कि अल्लाह के डर से आता है। और यही आयत पेश की इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह से उसके आलिम बंदे ही डरते हैं। अब अगर आपके पास डिग्री, सनद और बहुत ऊंची पोस्ट मौजूद है लेकिन अल्लाह का डर नहीं है तो आलिम नहीं है। और किसी आदमी को मामूली आदमी नजर आता है, डिग्रियां नहीं हैं लेकिन अल्लाह का डर है, तो अल्लाह तबारक व तआला का इल्म उसको उस अल्लामा से ज्यादा है जो अल्लाह का डर नहीं रखता, अल्लाह की ज़ात का इल्म। तो अल्लामा इब्ने हजर आगे कहते हैं कि और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अना अअलमुकुम बिल्लाह व अशद्दुकुम लहू खशियतन, कि मैं
तुम में अल्लाह का सबसे ज्यादा इल्म रखने वाला हूँ और अल्लाह तबारक व तआला से सबसे ज्यादा खशियत और डर रखने वाला हूँ। डर और खशियत के एतबार से तुम में सबसे बढ़कर हूँ, सबसे सख्त हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं। अब आगे इब्ने हजर कहते हैं कि जब भी बंदा अल्लाह अपने परवरदिगार से जितना ज़्यादा करीब होगा वो दूसरों के मुकाबले में अल्लाह से उतना ज़्यादा खशियत और डर रखने वाला होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फरिश्तों के बारे में मलाइका की सिफत बयान की सूरह नहल में, यखाफून रब्बहुम मिन फौकहिम, अपने ऊपर अपने परवरदिगार से वो डरते रहते हैं। अंबिया की सिफत कुरान में बयान की, अल्लज़ीना युबल्लिगून रिसालातिल्लाहि वयख्शौना वयख्शौनहु वला यख्शौना अहदन इल्लल्लाह, कि ये वो रसूल और पैगंबर हैं जो अपने रब के रिसालतों को, पैगामात को लोगों तक पहुंचाते हैं और अल्लाह के सिवा किसी से, अल्लाह से डरते हैं और अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरते। ये अंबिया की सिफत बयान की अल्लाह तबारक व तआला ने, और कह रहे हैं कि मुकर्रबीन का खौफ, जो जितना ज़्यादा अल्लाह से करीब होता है उसका खौफ उतना ज़्यादा होता है। अब तकर्रुब रखने वालों को, इसलिए कि मैं अपने अल्फाज में उनकी बात को बयान करूं, इसलिए कि जिसका दर्जा जितना ज़्यादा होता है उस पर अल्लाह तबारक व तआला का हक और अल्लाह तबारक व तआला की पकड़ और उससे मुतालबा दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा होता है। इसीलिए आप देखेंगे कि अम्बिया कराम को ज़्यादा बड़ी आजमाइशों में मुब्तला किया गया, और इसलिए अल्लामा इब्न हजर कहते हैं कि जो ऊँचे दर्जे के लोग हैं उनका डर ये भी होता है। डर की कई वजह होती है, एक ये कि हमारा ऊँचा दर्जा निस्बतन कम ना हो जाए, हमसे ये दर्जा, ये जो हमको जो मकाम दिया गया है ये छीन ना लिया जाए और हमारा मकाम जो है नीचे ना हो जाए, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने, अब आगे उन्होंने कहा कि कोई आदमी नेक है फिर भी डरता है, क्यों? इसलिए कि अल्लाह ने कुरान में कहा कि अल्लाह तबारक व तआला अलमु अन्नल्लाह यहूलु बैनल मरए व कल्बिही, ये अच्छी तरह याद रखो कि आदमी बंदे और उसके दिल के दरमियान हायल हो जाता है। ये आयत भी याद रखिए, हम अपने आप को बहुत नेक समझ रहे हैं, बड़े अच्छे हैं, इबादत करते हैं, सदका खैरात करते हैं तो जन्नती हैं, इस ख्याल में मुब्तला ना हो। ये कुरान कह रहा है कि अल्लाह आदमी और बंदे और दिल के दिल बीच में हायल हो जाता है। एक आदमी ज़िंदगी भर जन्नतियों वाला अमल कर रहा है, मरने से पहले जहन्नमियों का अमल करके मर गया, जहन्नम में चला गया, इसलिए कि उसके दिल में खराबी थी, अल्लाह ने जुल्म नहीं किया, उसके दिल में खराबी थी। ये इसीलिए अल्लाह के रसूल दुआ करते थे, या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक, अय दिलों को फेरने उलटने पलटने वाले, मेरे दिल को अपने दीन पर जो है साबित कदम बना दे, जमा दे। रब्बना ला तुज़िग़ कुलूबना, कुरान में है कि बाद इज़ हदैतना, हिदायत देने के बाद है परवरदिगार हमको, हमारे दिलों को टेढ़ा ना कर। इस दुआ की हमको आपको ज़रूरत है, हर नमाज में नेक से नेक इंसान उसको दुआ करनी है, देना सिरातल मुस्तकीम, सिरात मुस्तकीम पर कायम रख, इसकी ज़रूरत अल्लामा इब्ने तैमिया ने कहा हर बंदे को है। तो अल्लामा इब्ने हजर कहते हैं कि मुकर्रबीन भी डरते हैं, कम दर्जे के लोग भी डरते हैं। खैर अब उस तफसील को छोड़ता हूँ कि जिसकी जैसी मारिफत होगी, और अगर कोई गुनहगार आदमी है तो उसको ये डर रहता है कि मैं गुनहगार हूँ तो अल्लाह तबारक व तआला पकड़ लेगा, कहीं अल्लाह नेक आदमी हूँ या गुनहगार हूँ तब ये डर रहता है बंदे को कि कहीं अल्लाह ताला, ये डर रहता है कि उन लोगों में जिनकी अल्लाह बख्शिश करने वाला है उनके ज़ुमरे से मुझे बाहर ना कर दे, मैं उन बदकिस्मत लोगों में ना हो जाऊं, मुझे ये डर होना चाहिए हर आदमी को जिनको अल्लाह ताला माफ़ नहीं करेगा। हाँ, कुरान में जो आयत आई है युतूना मा आता व कुलुबहुम वजिला, कि ये मोमिन बंदे जो अल्लाह ने इनको अता किया है वो खर्च करते हैं और उनके दिल डरते रहते हैं, अल्लाह ताला से डरते रहते हैं। हत आयशा सिद्दीक़ा ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, ये क्या चोरी जेना करने वाले मोमिनों की बात है कि ईमान वाले हैं लेकिन चोरी कर ली, जेना कर लिया, गुनाह कर लिया और डरते? कहा है ला या बिन तस्दीक, ऐ सिद्दीक की बेटी वो लोग मुराद नहीं हैं, ये वो मोमिनीन मुराद है जो अल्लाह से डरते रहते हैं, जो कुरान ने कहा जो सदका करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, नेकियाँ करते हैं, रोज़े रखते हैं लेकिन अल्लाह ताला से डरते रहते हैं कि कहीं उनकी ये नेकियाँ रद्द ना हो जाए, अल्लाह ताला इनको कबूल ना करे, ऐसा ना हो जाए। इमाम हसन बसरी इस हदीस को नकल करने के बाद कहते हैं कि ये मोमिन है जो नेकियां करने के बाद भी डरता है और मुनाफिक है जो गुनाह करके मुतमईन रहता है, अरे मैं तो मुसलमान हूँ, अहले हदीस हूँ, मुझको तो जन्नत में जाना है। ये मुनाफिक है जो गुनाह करके मुतमईन है, बेखौफ है अल्लाह से, मोमिन हुआ है जो नेकियाँ करके भी अल्लाह से डरता रहता है। ये देखिए अम्बियाए कराम, मैं बात बहुत वक्त ज़्यादा हो गया, हाँ ये चंद नसूस या बाज़ इशारे कर दूँ और बात को ख़त्म करूँ। अम्बियाए कराम की सिफत बताते हुए अल्लाह तबारक व तआला ने कहा इन्नहुम कानू, सूरह अम्बिया में बहुत सारे मुतअद्दद अम्बिया का, फिर हज़रत ज़करिया और उनके ख़ानदान का जिक्र किया,
और उसके बाद अल्लाह ताला कहता है इन्नहुम कानू युसारिउना फिल खैरात, ये वो लोग हैं जो नेकियों के बारे में जल्दी करते थे। नेक लोगों की, नबियों की क्या सिफत है? नेकी का काम है तो जल्दी करो। हम क्या है? बाद में करेंगे, हज बुढ़ापे में करेंगे, अभी गुनाह कर लो बाद में तौबा करेंगे। अब जब आपकी गुनाह की आदत पड़ी रहेगी तो तौबा की तौफीक से खौफ का, एक इब्ने हजर ने यह भी बताया कि बंदा इससे भी डरता है कि कहीं अल्लाह ताला मुझसे तौबा की तौफीक को छीन भी ना ले। तौबा कितनी अहमियत की हामिल और कितनी ज़रूरी चीज़ है, अल्लाह को कितनी पसंद है। इंशाअल्लाह हम रमज़ान के आखिरी जुम्मे में, अगले जुम्मे में इंशाअल्लाह इसको सुनेंगे, लेकिन इससे महरूम ना हो जाए। तो ये लोग नेकियों में जल्दी करते थे, हम लोग नेकियों को टालते हैं, बाद में कर लेंगे। कानू युसारिउन फिल खैरात वयदउना रगबा व रहबा, नेकियों में जल्दी करते हैं उसके तकाज़ों के साथ। जब कोई नेकी का मौका मिल गया तो मौके को हाथ से गंवाते नहीं। अभी रमज़ान मिला है तो बंदे सोचते हैं कि आइंदा रमज़ान मिले ना मिले, इसमें जितनी नेकी कर सकते हैं करें। सिर्फ रोज़ा रखना नहीं बल्कि रोज़ा इफ्तार करवाना है, एक रोज़ा इफ्तार करवाया एक रोज़े का सवाब मिल गया। ये अरब लोग इसीलिए जो खजूरें बेचते हैं तकसीम करते हैं कि हम एक रमज़ान में हज़ारों रोज़े का सवाब ले लेवे, इफ्तार करवा के खाना खिला के रोज़ेदारों को। इसमें अल्लाह के रसूल सखी हो जाते थे तो अपनी दौलत को खर्च करने का इससे बेहतरीन मौसम रमज़ान के अलावा है ही नहीं। अब इसका ये मतलब नहीं कि इसी महीने में ज़कात दी जाए और रमज़ान के बाद लोगों के घर में फाका हो रहा है, कोई दे पूछने वाला नहीं। पूरे साल खैरात की जाए लेकिन रमज़ान में बढ़ चढ़ कर किए जाए, इसमें कुरान से ताल्लुक़ हो। और आखिर में जैसे जैसे दिन बढ़ता जाए हमारी इबादत बढ़नी चाहिए, जैसे रसूलुल्लाह सल्लम का तरीका था। हमारे यहाँ यह है कि रमज़ान के शुरू में जोश है और फिर आखिर में ईद की तैयारी, बाजार और मेला ठेला और इबादत में सन्नाटा। ये उल्टा काम है, अल्लाह के रसूल और सहाबाए कराम के तरीके के बिल्कुल बरखिलाफ़ है। आप रोज़ रोज़ इबादत बढ़ाते जाते थे, आखिरी अशरे में इतिकाफ़ कर लेते थे क्योंकि आखिरी अशरे में लैलतुल क़द्र है। अब हमारे यहाँ शैतान ने शबे बारात मनवा दी तो लैलतुल क़द्र जो कुरान हदीस से साबित है उसकी अहमियत ख़त्म कर दी। शियों की बनाई हुई रात में हम जश्न मनाते हैं, मेहनत करते हैं बिदती रात, और जो कुरान हदीस से, जिसने कुरान ने कहा है कि एक रात में हज़ार महीने से ज़्यादा अजर सवाब, उसमें हम गफलत से सो रहे हैं, ईद की तैयारी कर रहे हैं, आखिरत और जन्नत कमाने वाले मौसम में दुनिया कमाने के चक्कर में लगे हैं। हमारी ख़वातीन माएँ बहनें भी और मर्द भी, कुछ बेचने में कुछ खरीदने में, और इसमें झूठ बोलते हैं, न जाने क्या क्या करते हैं। हाँ, तो अल्लाह ताला ने अंबिया की सिफत बताई वयदउना ना रगबा व रहमा, ये अंबिया हमको पुकारते हैं दुआ करते हैं रगबत के साथ, उम्मीद के साथ, रहबा डर के साथ। किसकी सिफत बता रहा है? ये अंबिया कराम की, जो दुनिया के सबसे आला लोग हैं। वो सूफ़ी लोगों की बातें सही होगी क्या जो कहते हैं कि अल्लाह के डर और खौफ से, जन्नत के शौक़ से और जहन्नम के खौफ से अल्लाह की इबादत नहीं करनी चाहिए? गुमराही है ये तसव्वुफ हमारे यहाँ जो फैला हुआ है ना, कितनी बड़ी भी दाढ़ी जुब्बा कुब्बा, उसके बहुत मानने वाले बहुत मुरीद हैं, इससे धोखा मत खाइएगा। बार बार ये बात मैं कह रहा हूँ इसलिए कि ये गुमराही हमारे गिर्द पेश में बड़ी तेज़ी से फैल रही है। ये गुमराही है, इसमें शिर्क है, कुफ्र है, अल्लाह तबारक व तआला के दीन की मुखालफत है। तसव्वुफ वजूद में आया इस्लाम के खिलाफ साजिश के तौर पर। इसमें शिया और दूसरे बहुत सारे लोग शरीक थे इस मजहब को बनाने में। इसमें जो बैत की जाती है वह बिदती बैत है। ये अल्लाह ताला अंबिया की सिफत बता रहा है, यानी अंबिया को भी शौक और खौफ दोनों होता था। शौक रगबत, उम्मीद अल्लाह के अजर व सवाब की, जन्नत की, खौफ अल्लाह के गज़ब, उसकी पकड़, उसके अजाब की। इसके साथ वो हमसे दुआ करते थे। अहले इल्म ने यहाँ भी लिखा है, मैंने पहला जुमा का खुतबा रमज़ान का दिया था दुआ पर, कि दुआ के कबूल होने की भी ये शरायत भी हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा नेकियाँ करें, अल्लाह का खौफ रखें, अल्लाह के अजर व सवाब की उम्मीद रखें। और आखिरी सिफत जो अंबिया की बताई, वकानु लना खाशईन, कि ये अंबिया हमारे सामने आजजी इख्तियार करने वाले, खुशू इख्तियार करने वाले थे। यहाँ खुशू की तशरीह करते हुए इमाम हसन बसरी ने कहा कि यहाँ मतलब है अलखौफ़ दाइम फिल कल्बी, कि दिल के अंदर हमेशा हमेश का खौफ रखना। इन्नमा यक्षल्लाह मिन उबाद इबादहिल उलमा के तफसीर में मैंने कुछ जुमले नकल किए, चंद अकवाल। हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं, आखिल इख्वाना अला कदरित तकवा, अपने भाइयों से भाईचारा इख्तियार करो तकवे की बुनियाद पर। फिर वो कई जुमला कहने के बाद आखिर में कहते हैं, वशाविर फी अमरिका अल्लज़ीना यख्शौना अल्लाह अज़्ज़ा वजल, तुम अपने मामलात में, कामों में मशवरा उस आदमी से करो, जो उन लोगों से करो जो अल्लाह की खशियत रखते हैं। बहुत अहम बात है, हमारी ज़िंदगी में आज हमने इसको छोड़ दिया है। आज हम लोग किन लोगों से मशवरा करते हैं? उलमा से, उलमा में जो अल्लाह का डर रखने वाले नेक उलमा हैं उनको नहीं, उनको तो हम बदनाम कर देते हैं।
हमारे दिल में पसंद आता है एक सियासी लीडर है, दुनियादार है, दुनिया के कामों में जो है चालबाजियां करता है, उल्टी सीधी हरकतें करता है, तो हमको लगता है ये चालाक है। नेक और मुत्तकी आदमी को हम बेवकूफ़ समझते हैं। ये हज़रत उमर बिन खत्ताब जैसा जीरक और ज़हीन आदमी जिसकी मिसाल नहीं मिलेगी उम्मत में, हाँ, वो क्या कह रहा है कि मशवरा करो तो किससे करो, हाँ, जो अल्लाह तबारक व तआला से डरते हैं। हाँ, इसी तरह हज़रत उमर बिन खत्ताब के और भी अक़वाल हैं। यहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं में से एक दुआ का जिक्र करूँ, अल्लाह के रसूल सल्लम की लंबी दुआ में है, अल्लाहुम्मा अक़सिम लना मिन खशयतिका मा यहूलु बैनना व बैन मआसिक, ऐ अल्लाह तू अपनी खशियत का वो हिस्सा मुझे अता फरमा जो मेरे और मेरी तेरी नाफरमानी करने के बीच में हायल हो जाए, रुकावट बन जाए। इसका मतलब खौफ और खशियत वो चीज़ होती है जिसके जो दिल में होगी तो अल्लाह ताला की नाफरमानी से हमको आपको बचाएगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दुआ में ये बात मांग रहे हैं कि मुझे ऐसी खशियत दे जिससे मैं तेरी नाफरमानी से रुक जाऊँ। इसी तरह एक लंबी दुआ में अल्लाह के रसूल का ये जुमला भी है, अल्लाहुम्मा वअसअलुका खशियतका फिल गैब वश्शहादा, ऐ अल्लाह मैं तुझसे तेरी खशियत हाजिर में और गैब में तेरी खशियत को मांगता हूँ। हाँ, इसकी फजीलत का अंदाज़ा आप इससे लगाइए, बुखारी और मुस्लिम की वो लंबी हदीस कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि एक शख्स जिसको मौत का वक्त आया, उसने अपने अहल वयाल को जमा किया कि मैं मायूस हो चुका हूँ, मर जाऊँ तो जला देना, मेरी राख पानी में बहा देना। हाँ, उस लोगों ने ऐसा ही किया, अल्लाह ने राख इकट्ठा की, जिंदा किया, पूछा ऐसा क्यों का किया, तो अमीन खशियती का, तेरी खशियत की वजह से फ़गफर अल्लाह लहु, बुखारी मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह ने उसके इस वजह से उसकी बख्शिश कर दी, अल्लाह के डर से उसने ऐसा किया था। आप देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़े इस्तिस्का के लिए जा रहे हैं, इस्तिस्का की नमाज़ पढ़ने, गुनाहों से माफ़ी मांग रहे हैं, फटे हाल जा रहे हैं कि हमको अपने गुनाहों से माफ़ी मांगनी चाहिए। आप जो है सलाते सूरज गहन और चांद गहन लग रहा है तो आप खौफजदा हैं, आप जो हैं जाके नमाज़ पढ़ रहे हैं। हाँ, बादल आता है, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा कहती हैं कि बदली आती है तो लोग खुश होते हैं कि बारिश होने वाली है, अल्लाह के रसूल मैं आपके चेहरे पर खौफ और कराहियत के आसार देखती हूँ, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि ऐसा क्यों ना हो आयशा, एक कौम का मामला ऐसा ही हुआ कि उन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने बदली भेजी तो उन लोगों ने समझा कि बारिश बरसने वाली है जबकि उसमें अल्लाह का अजाब था, अल्लाह का अजाब था। इन तमाम बातों और तफसीलात, रमज़ान मुबारक का माह है, बात थोड़ी लंबी हो गई, मैं इसलिए माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन इन तमाम बातों का माह असल, हमारे रोज़ों का असल मकसूद, रोज़ा जब हम शुरू से सुबह से लेकर शाम तक अल्लाह के लिए खाना पीना शहवत छोड़ते हैं, हाँ, तो क्या मकसद है, अल्लाह की इबादत। अब तन्हाई में भी है तो एक कतरा पानी अपने हलक से नहीं उतरने देते, क्यों, इसलिए कि हम अकीदा रखते हैं कि जिस रब के लिए हमने रोज़ा रखा है वो हमें देख रहा है, जानता है, हमारी नीयतों को जानता है। बस यही हमारे दिल की खशियत, खौफ और तकवा है जो इबादत की रूह है, हमारे लिए मकसूद है। और आज के ज़माने में इस खौफ और खशियत की हमें और आपको बहुत बहुत शदीद ज़रूरत है। मैंने मिसाल दी, कोरोना का खौफ आया तो लोग क्या क्या कर रहे हैं, अल्लाह का डर, अल्लाह की कसम हमारे दिल में अगर सही मानों में पैदा हो जाए तो ये इतनी लंबी चौड़ी तकरीर, वाज़ नसीहत, पंचायतों और समझाने बुझाने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। अल्लाह का डर हमसे नेकियां कराएगा, अल्लाह का डर हमको गुनाह से बचाएगा, और अल्लाह का डर अगर है तो गुनाह हो जाने पर हम तौबा और इस्तिगफार सच्चे अंदाज में करेंगे, अपने मामलात को दुरुस्त करेंगे, यही इबादत की रूह है, रोजे का मकसूद है, नमाज का मकसूद है, इन्ना सलाता तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर, कि नमाज बुराइयों और बेहयाइयों से बचाती है, यही नतीजा है। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें इबादत की इस रूह को इख्तियार करने और इस जौहर से फैज़याब होने की तौफीक अदा फरमाए। ये खूबी और अच्छाई जो अल्लाह तबारक व तआला का मतलूब है, इस खूबी के बगैर कुरान भी हमारे और आपके लिए मुफीद नहीं है, इबादत भी हमारे लिए फ़ायदेमंद नहीं है, इसलिए परवरदिगार हमें इस खूबी से महरूम ना रखे, और इस खूबी के साथ इस रमज़ान मुबारक और इसके बाद भी वो ऐसा मोमिन बंदा बनाए रखे जिसको अल्लाह तबारक व तआला उसके ईमान व अमल की बरकत से दुनिया में भी सआदत और कामयाबियां आता फरमाए और आखिरत में भी हर किस्म के अज़ाब से महफूज रखे। अकूल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम सायर मुस्लिमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरानिल मजीद व नफ़ाना व इय्याकुम बिलायाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुल करीमुन मलिकुन बरूब।